आज डिस्कस करेंगे वेल्डिंग पोजीशंस एंड वेल्डिंग टेक्निक्स के बारे में। वेल्डिंग पोजीशंस और वेल्डिंग टेक्निक्स क्या होती हैं? ये वेल्डिंग पोजीशन और टेक्निक ऑपरेटर यूज करता है जब वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करता है, तो इसलिए इनको बोला जाता है वेल्डिंग पोजीशन एंड टेक्निक। जब हम वेल्ड जॉइंट क्रिएट करते हैं तो ऑपरेटर पोजीशन और टेक्निक का यूज करता है वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करने के लिए। तो देखते हैं ये क्या क्या होती है। सबसे पहले बात करते हैं वेल्डिंग पोजीशन की। वेल्डिंग पोजीशन क्या है? ये वो पोजीशन है जो वर्कर लेता है जब वो वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करता है। ये जनरली हमारे पास 4 तरह की होती है। सबसे पहली है फ्लैट और डाउन हैंड वेल्डिंग, दूसरी है हॉरिजॉन्टल वेल्डिंग, तीसरी है वर्टिकल वेल्डिंग और चौथी है ओवरहेड वेल्डिंग। तो हम इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है फ्लैट और डाउन हैंड वेल्डिंग। फ्लैट और डाउन हैंड वेल्डिंग के अंदर क्या होता है? वर्कपीस जो है वो फ्लैट रहता है, मींस जो उसके अपर फेसेस हैं वो नियरली हॉरिजॉन्टल प्लेन में होते हैं। जैसे कि हमारे पास मान लीजिए एक ये वर्कपीस है और एक ये वर्कपीस है, ये आमने सामने एक दूसरे से जॉइंट है, इनके बीच में हमें वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करना है। अब ये हॉरिजॉन्टल है, फ्लैट है, तो इसको फ्लैट और डाउन हैंड वेल्डिंग बोलते हैं। क्योंकि इसको डाउन हैंड वेल्डिंग क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब ऑपरेटर इसके ऊपर वेल्डिंग करता है तो उसका हाथ नीचे की तरफ रहता है, तो इसलिए इसको डाउन हैंड वेल्डिंग भी बोला जाता है। तो हमारे पास एक इलेक्ट्रोड होगा और इलेक्ट्रोड स्पार्क क्रिएट करेगा जब इसके कांटेक्ट में आएगा। तो ये इलेक्ट्रोड जब स्पार्क क्रिएट करेगा तो यहाँ पे फ्यूजन क्रिएट होना स्टार्ट होगा, जिससे मोल्टन पूल जनरेट होगा दोनों वर्क पीसीज के बीच में। और फ्यूजन के बाद ये दोनों सोल्डिफाई करने के बाद इन दोनों के बीच में वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये है फ्लैट और डाउन हैंड वेल्डिंग। दूसरा है हमारे पास हॉरिजॉन्टल वेल्डिंग। हॉरिजॉन्टल वेल्डिंग के अंदर क्या होता है? हॉरिजॉन्टल वेल्ड के अंदर जो हमारी रनिंग पोजीशन है वो हॉरिजॉन्टली रहेगी, लेकिन जो हमारा सरफेस है जिसके ऊपर वेल्ड करेंगे वो वर्टिकल होगा। देखते हैं वो कैसे। मान लीजिए हमारे पास ये वर्टिकल सरफेस है और इसके नीचे एक हॉरिजॉन्टल सरफेस कनेक्ट है। दोनों सरफेस वर्टिकल भी हो सकते हैं। तो हमें जो जॉइंट क्रिएट करना है यहाँ पे करना है, इन दोनों के बीच में, ताकि इन दोनों के बीच में एक वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट हो सके। तो इलेक्ट्रोड आएगा और स्पार्क क्रिएट करेगा जब इसके कॉन्टेक्ट में आएगा वर्कपीस से, और मूव करेगा लेफ्ट से राइट की तरफ। ये इसकी डायरेक्शन है ट्रेवल की। पूल हमेशा लेफ्ट से राइट की तरफ जाएगा इसके अंदर और मोल्टन पूल क्रिएट कर देगा दोनों के बीच में। आफ्टर सोल्डिफिकेशन ये दोनों जॉइंट हो जाएंगे और वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट हो जाएगा। तीसरा है वर्टिकल वेल्डिंग। वर्टिकल वेल्डिंग में क्या होगा? वर्टिकल वेल्ड वर्टिकली चलेगा और वर्टिकल सरफेस के ऊपर चलेगा। इसको समझते हैं डायग्राम के थ्रू। हमारे पास 2 वर्टिकल सरफेस है, इन दोनों के बीच में हमें जॉइंट क्रिएट करना है। तो जो इलेक्ट्रोड है जब इनके कांटेक्ट में आएगा तो स्पार्क क्रिएट करेगा। अब ये इलेक्ट्रोड वर्टिकली चलेगा ऊपर की तरफ और जॉइंट क्रिएट करेगा दोनों वर्क पीसीज के बीच में। तो ये है हमारी वर्टिकल वेल्डिंग। इसके बीच में जो इलेक्ट्रोड है वो ऊपर की तरफ चलेगा वर्टिकली और सरफेस भी हमारे दोनों वर्टिकल होंगे। इसको हम वर्टिकल वेल्डिंग बोलते हैं। ओवरहेड वेल्डिंग। ओवरहेड वेल्डिंग क्या है? अगर ऑपरेटर के सिर के ऊपर कोई वेल्डिंग होनी है तो उसको हम ओवरहेड वेल्डिंग बोलते हैं। इसके लिए हमें बहुत ही स्किल्ड वर्कर की जरूरत होती है अगर हम इस तरह का कोई वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करना चाहते हैं। तो ये किस तरह की होती है? हमारे पास 2 वर्क पीस है जो ओवरहेड है, मीन्स जो वर्कर के ऊपर है, सिर के भी ऊपर है। तो इलेक्ट्रोड नीचे की तरफ से उसको वेल्ड करेगा
और उन दोनों के बीच में एक मोल्टन पूल क्रिएट करेगा। इसको बोलते हैं ओवरहेड वेल्डिंग। जो ऑपरेटर के सर से ऊपर की वेल्डिंग है उन सबको हम ओवरहेड वेल्डिंग बोलते हैं। ये तो थी वेल्डिंग पोजीशन। अब हम बात करते हैं वेल्डिंग टेक्निक्स की कि कौन कौन सी वेल्डिंग टेक्निक्स हम यूज करते हैं जब हम वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले है वेल्डिंग टेक्निक्स होती क्या है। वेल्डिंग टेक्निक्स वो टेक्निक है जो वर्कर यूज करता है वेल्डिंग जॉइंट बनाने के लिए। तो ये हमारे पास मेनली दो तरह की होती है। पहली है फोरहैंड वेल्डिंग और दूसरी है बैकहैंड वेल्डिंग। अब देखते हैं कि फोरहैंड वेल्डिंग और बैकहैंड वेल्डिंग काम कैसे करती है। फोरहैंड वेल्डिंग। फोरहैंड वेल्डिंग में क्या होता है, इसके अंदर जो टॉर्च टिप है वो जो मेटल प्लेट है हमारी हॉरिजॉन्टल प्लेन पे पड़ी हुई है उनसे वो 30 से 45 डिग्री मुड़ी हुई होती है। मीन 30 से 45 डिग्री एंगल पे होता है हमारा इलेक्ट्रोड जो हमारे प्लेट्स हैं उनसे। इसको हम एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं। और जो इसके अंदर इसको फोरहैंड वेल्डिंग क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो इसके अंदर वेल्डिंग टॉर्च मूव करती है वो इन द डायरेक्शन ऑफ वेल्डिंग टॉर्च टिप की डायरेक्शन में मूव करती है। जिस डायरेक्शन में वेल्डिंग टॉर्च टिप का जो माउथ होगा उसी डायरेक्शन में मूव करेगी। इसको हम अच्छी तरह एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं। हमारे पास दो वर्क पीसेस की प्लेट है और इलेक्ट्रोड है जो हमारा 30 से 45 डिग्री एंगल पे है इन हॉरिजॉन्टल प्लेट से। तो जब ये इनके कांटेक्ट में आएगा तो स्पार्क क्रिएट होगा, स्पार्क से हीट प्रोड्यूस होगी। और जब ये इलेक्ट्रोड हमारा ऊपर की तरफ चलेगा इसको बोलते हैं फोरहैंड वेल्डिंग। जो टॉर्च टिप है वो भी इस तरफ है और इलेक्ट्रोड भी उस तरफ जा रहा है, उसको बोलते हैं फोरहैंड वेल्डिंग। तो ये है फोरहैंड वेल्डिंग। दूसरा है हमारे पास बैकहैंड वेल्डिंग। बैकहैंड वेल्डिंग में क्या होता है, इसके अंदर जो वेल्डिंग टॉर्च है मूव करती है बैकहैंड, मीन्स उल्टी मूव करेगी, जिस तरफ टॉर्च टिप होगी उसके बैकवर्ड। हमारे पास दो वर्क पीस हैं, इलेक्ट्रोड है और ये मूव करेगा बैकहैंड। तो इस तरह से दोनों के बीच में मोल्टन पूल जनरेट होगा और वेल्डिंग जॉइंट क्रिएट होगा। बैकहैंड वेल्डिंग और फोरहैंड वेल्डिंग हम यूज अलग अलग इसलिए करते हैं। बैकहैंड वेल्डिंग हमारी काम करती है वेल्डिंग स्ट्रेसेस को रिलीव करने का, क्योंकि जब हम इस तरफ मूव करते हैं तो क्या होता है, जो टॉर्च की टिप है तो वो उसको क्या करती है, इसको पहले ही प्री हीट करती है और जो एनीलिंग प्रोसेस जनरेट करती है जिससे स्ट्रेस रिलीव हो जाते हैं। फोरहैंड वेल्डिंग के अंदर हम प्री हीटिंग कर लेते हैं थोड़ी मेटल को, तो वो प्री हीटिंग के लिए काम आती है और ये स्ट्रेस रिलीविंग के काम आती है। तो जनरली ये थिकर मटेरियल के लिए हम यूज करते हैं। तो ये थी वेल्डिंग पोजीशन एंड टेक्निक्स।